नाशिकात गीता रामायण सत्संगाचं आयोजन मुख्यमंत्री सहाय्यता निधीचे प्रमुख रामेश्वर नाईक यांची सत्संगास उपस्थिती अखिल भारतीय चैतन्य साधक परिवार समिती नाशिक यांच्या वतीनं तपोवनातील जनार्दन स्वामी आश्रमाच्या लॉन्स मध्ये गीता रामायण सत्संग सुरू आहे अखिल भारतीय संत समिती एकशे सत्तावीस संप्रदायाचे मजबूत संघटन असून संपूर्ण देशात कार्य करत श्रीराम मंदिर आंदोलन काशी मथुरा आंदोलन तसेच देव देश धर्मासाठी झालेल्या व सुरू असलेल्या आंदोलनात या संघटनांचा सक्रिय सहभाग आहे हे संघटन अराजकीय असून संलग्नित सर्व संत महंता निस्वार्थ भावनेनं कार्य करतात राज्यातील वर्तमान परिस्थिती बघता हे संघटन इतर राज्यांप्रमाणे महाराष्ट्रात मजबूत व्हावं संत समितीच्या माध्यमातून सर्व संप्रदाय संघटित व्हावा हा या बैठकीचा उद्देश आहे या सत्संगाला मुख्यमंत्री सहाय्यता निधीचे प्रमुख रामेश्वर नाईक यांनी भेट देऊन शुभेच्छा दिल्या यावेळी आयोजक समितीच्या वतीनं त्यांचा सत्कार करण्यात आला या दरम्यान रामेश्वर नाईक यांनी आयोजकांचे आभार मानले हम सभी सौभाग्य बन शनि है चैतन्य साधक पूर्णिमा की स्थापना बाबा जी ने की अब उसी को चलाने का काम अभी कुछ नहीं बाबा जी ऊपर बोल कर रहे हैं ऐसे बोला जाता है कि चैतन्य साधक पूर्णिमा की जो संत है शरीर से शुद्धिकरण तो कर रहे हैं अपने मन की भी शुद्धिकरण का काम कोई परिवार कोई चाचा साथ परिवार संत करवा होगा तो अपने सब बाबा जी करके करो हमारा सपना सोबा के है मैं तो पूरी दुनिया ब्रह्मी बाबा जी को मिल नहीं पाया लक्ष्मी बाबू को कभी मिल नहीं पाया किंतु तो गोपाल बाबा जी के ही उनके ही रूप में जिस तरह का आशीर्वाद मिलता है उसे मैं धन्य मानता हूँ कि इतना बड़े संत मेरे जीवन में आए को सार्थक बनाने के लिए इतनी तपस्या करने वाले संत हमारे समाज को आगे जाने कोशिश कर रहे हैं। सच बोले जाए तो समाज ने अपना स्वर्णिम समाज था जैसे कि सोलाजी शि का इतिहास है हम इस देश राष्ट्र और धर्म के प्रति बलिदान देने वाला समाज था आर्थिक शुभता से था सभी प्रकार के ओघोषणीय समाज था किंतु इस समाज की अवस्था इस क्षति में किस प्रकार की है ये मेरा समाज स्वर्णिम होना चाहिए ये पूजनीय ब्रह्मी बाबा जी ने लक्ष्मी बापू ने बहुत सपना किया था ये करने के लिए बापू रात दिन इस समाज को स्वर्णिम करने में लगे थे आपको स्वर्णिम का अर्थ मालूम है आचार विचार आहार से सभी से ये समाज स्वर्णिम हो अपनी संस्कृति से वैभवशाली हो इसके लिए बापू ने बहुत प्रयास किया और यह करने के बावजूद जिस तरह से अब इसको गति मिल रही है इस गोपाल बाबा हो सभी संत के द्वारा आपने गोदरी कुंभ देखा गोदरी कुंभ करने का काम जो किया बाबा जी के मानस में हुआ जिसमें पूरी दुनिया में पहली बार सोलाशी शिविर जैसा समाज था यावेळी श्याम चैतन्य महाराज पांडुरंग जाधव आर आर पवार केशव राठोड संदीप जाधव सुशील नाईक यासह चैतन्य महाराज भक्त परिवार मोठ्या संख्येने उपस्थित होता नाईन न्यूज महाराष्ट्र ब्युरो नाशिक